ये देखिए आज फिर एक और कंप्रेसर रेडी हो गया है, डिलीवरी के लिए रेडी है। अभी हमारे भाई इसको चालू करके बताएंगे, इन्होंने इसको रेडी किया है। चालू कीजिए। ये देखें 2 HP का हेड है, 2 HP की मोटर है और ये कंप्रेसर पेंट के लिए लगेगा। ये उसकी गन है और ये पाइप यहाँ पे अटैच हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। मल्टीपर्पज़ एयर कंप्रेसर है। हम ऐसे ही कंप्रेसर बनाते हैं। ऐसे ही कंप्रेसर के लिए, ऐसे वीडियो के लिए हमें लाइक फॉलो करें और अधिक जानकारी के लिए हमें कॉल करें। थैंक यू।